यह है भारतीय रेलवे का वेब 7 लोकोमोटिव, सबसे स्टैंडर्ड, सबसे स्पेशल लोकोमोटिव जो सभी राजधानियों को खींचता है, उसको एक डेस्टिनेशन से दूसरे डेस्टिनेशन पहुंचाता है। लेकिन ये लोकोमोटिव क्या 160 की रफ्तार पर चल पाएगा? क्योंकि रेलवे 140 की रफ्तार से 160 की रफ्तार वाले ट्रैक्स बना रही है, और आगे आने वाले समय पे देखेंगे कि ये लोकोमोटिव कितना इम्प्रूव हो पाता है।